केउझर बनखंड केउझर एवं राज्य औषधीय वृक्ष संस्था द्वारा आयोजित आंचलिक कलिंग हर्बाल मेला आसंता जनवरी 8 रु 12 तारिख पर्यंत 5 दिन धरी केउझर स्टाडियम रे अनुष्ठित होब। एही मेलारे राज्य और राज्य बाहर अंचल वैद्य तथा आयुर्वेदिक डाक्तर अंशग्रहण करेंगे। एही मेलारे प्राय 60 जन वैद्य महिला स्वयं सहायक गोष्ठी मिलेट मिशन श्रम नियोजन विभाग ओडिशा वन उन्नयन निगम पक्षरु विभिन्न स्टॉल खोला जाई आयुर्वेदिक औषध तथा जड़ीबूटी बिक्रीबटा कराजिबा सह मागणारे चिकित्सा मध्य कराजिबो। एहा छडा 5 दिन व्यापी अनुष्ठित हेउथिबा एही मेलारे वैद्य और आयुर्वेदिक डाक्तर सम्मेलनी वरिष्ठ नागरिकंक पई पुरातन रोगर उपचार संपर्क रे आलोचना चक्र कराजिबो। प्रतिदिन सकाळ 10 रु राति 9 पर्यंत आयुर्वेदिक डाक्तरंक द्वारा मागणा स्वास्थ्य परीक्षा तथा विभिन्न रोग संबंध में परामर्श दिया। मेला विभिन्न आयुर्वेदिक औषध और सुगंधित वृक्ष हर्बाल औषधर प्रदर्शनी एवं बिक्री उद्देश्य सुलभ मूल्य जोगाई दिया। एथिसह विभिन्न सांस्कृतिक संगठन द्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजन हेब। एही मेलारे प्रवेश संपूर्ण मागणा एने सूचना दैछन्ती केउझर बनखंड अधिकारी एसडी धनराज। एही सांबादिक सम्मेलन में सहकारी वन संरक्षक प्रतीक प्रकाश इंदलकर और अशोक कुमार दास उपस्थित थिले। संस्था माने स्टेट मेडिसिनल प्लांट बोर्ड और केउझर वनखंड मिलित उद्यम रे एटा होबाकू जाउची। एटा तृतीय थरे आमे एटी करूचे ए वर्ष केउझर स्टेडियम रे सेटा कराहब। 75टा स्टॉल सेथिरे लागियो। तो राज्य रे जिते भी वैद्य अछंती वन औषधि गोटेवा संस्था अछंती स्वयं सहायता समूह अछंती से माने राज्य सारा आ बाहर राज्य मध्य आसवे। प्राय 65टा स्टॉल तांको पई रहिबो। ता छड़ा जिलार जो आयुर्वेदिक संगठन अछि तांकर फ्रीली मेडिकल चेकअप मध्य लागिबो। ओएफडीसी और वनखंडर मध्य स्टॉल लागिबो। जिलार जंगल और जंतु संपदा विषय रे भी तांको भी स्टॉल लागिबो। ओडिशा वन उन्नयन विभाग तांकर मते गोटे स्टॉल लागिबो। तो यार उद्देश्य अछि कि आम जिले रे और राज्य रे जो वन औषधि और वैद्य मानकर जो ज्ञान अछि तार संवर्धन करिबा और जो मानकर जीवन जीविका ता ऊपर निर्भर अछि तांको प्रोत्साहन देबा। तो या जोगु से ज्ञानर आदान प्रदान होबो। तापई 8, 9, 10 और 11 ये दिन भितर वैद्य मानकर कॉन्फ्रेंस मध्य हब। केउझर तन्मय पाल को रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।